गले च खराश बड़ी हुंदी है, खांसी है, खांसी है, बलगम हुंदी है, नाल खांसी है बड़ी, ओहदा कोई इलाज है जे कोई नुस्खा कोई टोटका? खांसी है, खांसी रात नूं बड़ी गले च खराश हुंदी है, सुक्की खंघ आउंदी है, ओहदा कोई दसो इलाज? पानी नहीं पीना चाहिए, फिर उसके नाल 2 घंटे डेढ़। अच्छा मैं इलाज दसो, नहीं पानी नहीं पींदे, दसो इलाज, इलाज दसो, इलाज होवे ते अध सिर ले ला और टिकरी सदर अच्छा आधा किलो निशादर ठीकरी, अध पा आधा किलो अद्धा किलो कन्या कम आ जाए। अच्छा वो अंदर इकट्ठा बना रहा बाबा, चोखा जिया से नहीं ले सकते। अच्छा अद्धा किलो सिकरी निसादर निशादर ठीकरी आधा किलो। आधा किलो पानी है समुद्र झग। अच्छा आधा किलो समुंदर दी झग, वो कित्थों मिलेगी? हेलो पंसारी कोलों? हाँ अच्छा आधा किलो निशादर ठीकरी, आधा किलो समुंदर दी झग। हाँ अच्छा ओनू की करना है अगों? उन्होंने कूट के बरीक कर लो, चट्टू च कुटना है कि ग्राइंडर ग्राइंडर मशीन च पा के? जिस तरह मर्जी कूट के लो उन्होंने बरीक कर लेना। अच्छा बरीक करना है, और इस तो अलावा और की पाना है विच? बाबे री कोने याद कोने? करने ने विच कुछ है पानी और? अब ये फुलाद हाँ फुलाद? हाँ अल्लाह और चाहिए सूखी सब्जी। फुलाद आंदे ने कुश्ता फुलाद कुश्ता फुलाद। हाँ अच्छा विच कुश्ता फुलाद पाना है, वो कितना को पाना है? पूरा तोड़ा देना उन्होंने कुजे के विच पा के। अच्छा मिट्टी के बर्तन च? हाँ अच्छा फिर? दूजे ने तो मोड़ियां कर देगा फटाफट, कुछ काम का नहीं जाता। अच्छा जी दूजा लोहे का बर्तन होवे या स्टील का पित्तल का होवे तो बाबे री आंदे ने ओहदी मोहरियां हो जाणगियां। हो जाएगी लेना है मिट्टी का बर्तन, ओहदे विच पाना है वो कुश्ता फुलाद विच। हाँ फिर होर अगों? और कोई शय नहीं पानी। अच्छा ਇਹਨੂੰ ये ਰਾਤ ਨੂੰ उसमें दब दो चोए में पानी तो नहीं पाना विच? है विच पानी पूनी तो नहीं पाना? अच्छा इनू आगे ते रखना है? अग च दबना टोया कट के तो वह कर लिए अच्छा जिस तू आऊंगा हाँ हाँ उस तरह तो वह कर लो। थल्ले दी गोल चोखे रख दे कच्चा न रह ठंडा। हाँ अच्छा अच्छा गोहे दा झुलका जोड़ना भी थले, जिवें दुध कढ़न वास्ते ना साडियां मावां भैणां करदियां हुंदियां, हाँ थले गोहे जोड़ लेने ने ते उत्ते ओ रख देना अग ला के गोया नूं है, ते सारी रात पिया रवे। दुआरे भी गोल ला देने इसके दुआले भी गोहे ला देने ने। फिर जरा ढक्कन है ना हाँ उसके ऊपर मिट्टी लानी है जो ये चिड़े होना। अच्छा अच्छा चीकनी मिट्टी लानी है उत्ते, जेड़ी मिट्टी पक के त्रेड़ ना मारे। हवा आगे ना निकले ओदी। हाँ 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 यानी ओनू दम पक्का कर देना ताकि ओदी किसी पासों बाहर आ जाए विच। हाँ ठीक है ते सारी रात पिया रखना विच दब छड़ना है। तेरा भाई सवेर ਨੂੰ ठंडा हो जाए कुजा ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ अच्छा ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ हाँ ਕੱਢ ਲਓ ਬਾਹਰ ਨੂੰ। अच्छा फिर ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਕਨਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਓ। कनाली च पा लो। कच्ची कनाली ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮਿੱਟੀ ਦੀ। ते आले मिट्टी दी ਪੱਕੀ कनाली। ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਚੋਣਾ ਚੋਵੇ ਨਾ अच्छा ਚੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤੀਆਂ ਕਨਾਲੀਆਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। अच्छा अच्छा। फिर ओदे च पा की करना है अगों? ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਦੇਣਾ ਹੈ 4 ਦਿਨ 3 ਦਿਨ ਜਾਂ 4 ਦਿਨ ਕਰ ਲਓ अच्छा 3-4 दिन ओनू ਬਾਹਰ ਰੱਖਣਾ। धुप्पे रखना है कि छावें? ਨਾ ਛਾਂ ਹੋਵੇ ਨਾ ਧੁੱਪ ਹੋਵੇ। वो फिर केड़ी थां हुंदी है? बनेरे से रख ले अंदर कोठे पे रख ले। वो धुप्प नहीं पैनी उत्ते? हैं जे अंदर रखी तो छां होनी है, बाहर बनेरे ते रखी तो धुप्प होनी है। बेलन तो कर लेना रात रात रखना। अच्छा रात ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ। अच्छा रात नूं रखना है हाँ ते रात नूं फिर छां ही हुंदी है ना, हनेरा हुंदा है उस टाइम रेलू तो पड़ेगी ना। उत्ते त्रेल पवे, उत्तों मुंह खुला रखना ओदा। हैं त्रेल पैनी उत्ते त्रेल। फासले पहनी है हाँ हाँ अच्छा फिर उसका जेडी सा ना सुहा उससे बाजू हाँ हाँ जेड़ा उसका निकलेगा ना वो उससे बाजू। लो जी अच्छा एडा पक्का नुस्खा है। हाँ दमा दमा जाता रहेगा 7 महीने से। अच्छा 1.5 महीने दमा भी खत्म। वाह बाबा मन गए तेरे नुस्खे ਨੂੰ, बड़े पुराने पुराने नुस्खे बाबा जिंदा पक्के नुस्खे। अरे पानी की बंद है पहला पी लो। अच्छा। चीनी घंटा दूध पी लो। अच्छा पहला पानी पीना बाद च नहीं पीना। ठीक हो गया।
ਲਓ ਜੀ ਘੰਟਾ ਜੋ ਜਨਾਬ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹਜਮ ਹੋ ਜੇ ਜੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।